to a boss. Gotta go and get it. I keep running up the digits. Lost my mind, I gotta fix it. Kill the beat, coke killing. Need to change the way I'm living. Never sleeping, I'm tripping. This is forever and ever. We live forever and ever, yeah. We go forever and ever, yeah. You know that I'm a trendsetter, yeah. You wish that you can do better, no, I won't let her, no. We go forever and ever. हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय चैनल। ये देखिए ऑस्टिन में हूँ। अपना टाइम 10-12 हो गया है। ऐसे ही आया था इधर अरशद से मिलने, और अब थोड़ा सा खाना लेता हूँ KFC से। ये सामने वाले KFC नहीं, आगे हेस्टिंग जाके, यहाँ पे नहीं है अपना चिकन पॉपकॉर्न। KFC से खाना लेता हूँ और फिर बताता हूँ आपसे आगे क्या होना है। तो गाइस अपने KFC पहुँच गया यार। ये देखिए बर्गर किंग तो बंद हो गया है। सामने अपना लैंडमार्क मॉल भी, जहाँ पे मैं आता हूँ, टैगोर, वो सब भी बंद हो गया होगा। ये रही अपनी गाड़ी, और देखते जो लेना है वो मिलेगा कि नहीं। ऑस्टिन में पूछ लिया था बट वहाँ था नहीं। कितनी सारी भीड़ है यार, बहुत सारे लोग आए हुए हैं। बस नहीं आ रहा इतनी भीड़ यहाँ कैसे हो गई, कभी नहीं होती। देखिए ना, ये भीड़ कभी भी नहीं होती, आज ही ऐसी भीड़। बाहर की भीड़ देख के मुझे बिल्कुल नहीं लगा था अंदर एकदम खाली हुआ है। देखिए पूरा खाली। फ्राइज़ और चिकन पॉपकॉर्न लेना है, और तो कुछ लेना नहीं यार, कुछ मैं खाता नहीं। बैड न्यूज़, नो पॉपकॉर्न, सिर्फ फ्राइज़। यार सिर्फ फ्राइज़ लिया और $17, इतना महंगा है सब यहाँ। और एक कोक भी लिया था। कप मिल गया अपना। तो चलिए भाई, सामान हो गया अपना। अब जल्दी से घर जाता हूँ, और टाइम देखता हूँ कितना। हाँ, टाइम भी 10:30 हो गया। अब जल्दी से घर पहुँचता हूँ। बाय बाय, गुड नाइट। हवा देख रहे हैं, क्या मस्त हवा चल रही है, तेज़ मज़ा आ रहा है। अच्छा मौसम भी यार इस टाइम पे। अपन 10:30 हुए हैं, हाँ 10:30 देख रहे हैं गाइस। ये लोग बस का वेट कर रहे हैं। जाऊँ क्या टैक्सी सर्विस के पास? मजाक कर रहा हूँ यार, ये लोग बैठेंगे भी नहीं। ये गाइस गैस स्टेशन पे रुका था, थोड़ा सा सामान लेना था, पानी और मेरे। हो गया सामान यार। 2 लोगों में इतना टाइम लग गया यार, पूछो ही नहीं। 10 मिनट से खड़ा था। कितनी लंबी लाइन हो गई देखो, 2 लोगों के चक्कर। बहुत आलसी हैं यार ये लोग। निकलता हूँ जल्दी से अब। 12:22 हो गया यार, जल्दी से निकलता हूँ और देखता हूँ। तो यार अचानक से अरशद का फ़ोन आया, जाता हूँ देखता हूँ क्या है सीन, फिर बताता हूँ। 12:22 हो गया, आपको बताइए, और देखता हूँ क्या हुआ है। ये देखिए 12:31 यार, अपने को 8 मिनट लगे, पहुंच गया हूँ। और कुछ नहीं था, बस इसको टैक्सी नहीं मिली थी। तो चलो गाइस, अपने अरशद भाई आ गए, अब सीधे घर पे मिलता हूँ। गुड नाइट गाइस। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो यार अभी 5:15 हुआ है। सोचा उठता हूँ, जाके दूध ले लूँ, और दूध ही नहीं, थोड़ा सा आगे भी घूम के आता हूँ। आज सही टाइम पे उठ गया हूँ, तो सोचा आज थोड़ा सा आगे जाके कहीं सनराइज़ पॉइंट अच्छा सा दिखाता हूँ आपको। और चलिए फिर आगे चलता हूँ। और गाइस अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करना है और कमेंट करना है। गैस स्टेशन पे हूँ यार, बस सुबह का टाइम हुआ है 5:20। इतने टाइम तो कभी भी नहीं उठता हूँ, काफ़ी टाइम बाद आज उठा यार। तो सोचा घूम के आते हैं। दूध हो गया है, गैस स्टेशन पे गैस हो गई है। अब कहीं सनराइज़ पॉइंट पे जाता हूँ, अभी डिसाइड करता हूँ कहाँ जाना है, कुछ फिक्स नहीं है। तो गाइस यार डिसाइड कर लिया कहाँ जाना है। ये शाख होल जाना है। ये देखिए, ये अपना 26 मिनट का रास्ता है। अकेला ही हूँ, कटियार को उठाया, कटियार उठानी, बाकी सब सो रहे हैं। एक चीज़ दिखाता हूँ, ये देख रहे हो, ये ना ये एयरपोर्ट के पीछे का एरिया है। वो देखिए, वो देख रहे हो, वो देखिए एक एयरक्राफ्ट भी खड़ा हुआ है। यहाँ कोई भी चला जाए ऐसे ही, कोई इतना हार्ड सिक्योरिटी, इतना टाइट सिक्योरिटी कुछ भी नहीं है। एयरपोर्ट का पीछे का एरिया है। और ये इधर फ्लाइंग स्कूल भी है यार किसका। ये एयरक्राफ्ट काफ़ी बड़ा सा दिख रहा है। बस घर देख रहे हैं, कितने प्यारे प्यारे घर बने हुए हैं। ये देखिए, गाइस हम लोग क्रेन्स बीच की तरफ है। ये राइट साइड पे है क्रेन्स अपना, और ये हम सामने जहाँ पे जा रहे हैं। सनराइज़ पहुँचने वाले थे। सनराइज़ तो मुझे लग रहा है हो गया है, तो कोई फ़ायदा नहीं, बट फिर भी जहाँ जा रहे हैं वहाँ तो चले ही जाते। 5:43 हुआ है।
रास्ता देख रहे हो यार, कहाँ ही आ गया हूँ ऐसे गड्ढे गड्ढे में। ये देखिए पूरा रास्ता, गांव जंगल, पता ही नहीं कहाँ पे आ गए। एक तो गाड़ी में दिखता नहीं यार सामने अंधेरे में। ऐसे इतना सब ढूंढने के बाद अब कहीं का मिला है रास्ता, शायद वो भी पता है एक बंदे को लिफ्ट भी दिया, तब उसने रास्ता बताया। अब देखता हूँ मैप पे जरा सही जा रहा हूँ कि गलत।